हेलो एवरीवन, दिस इज़ निखिल वर्मा, यू आर वाचिंग मैट टॉक्स। एंड इस बार मैं लेके आया हूँ बहुत ही कॉमन टॉपिक जो हम सब करते हैं, फ्रीक्वेंटली करते हैं और हमें पता भी है उस बारे में, बट हम मिथ में हैं। तो जो आपने पढ़ा है वो बिल्कुल ठीक है टाइटल में कि वाई डू वी डू हिक्स और हिकअप्स। तो हिकअप्स क्यों होते हैं? सबसे पहले तो हम इन जनरल बात करते हैं कि जब हम इन जनरली हिकअप्स करते हैं, हिचकी लेते हैं हम लोग, तो हमारे माइंड में क्या आता है? क्योंकि हमने जो सुना होता है हम वही वही रहता है हमारे माइंड में और हम वही आगे पास कर देते हैं उस इन्फॉर्मेशन को, जो कि जो कि एक इलिटरेट सोसाइटी बना देती है। फॉर एग्जांपल कि मैं खुद की बात भी लेता हूँ कि जैसे मेरे को हिचकी आती है, तो पहले जब आती थी तो मैंने यही सुना है कि बेटा कोई याद कर रहा है आपको, ये जो है वो माइंड में रहता है। और फिर जब आजकल फिर भी हिचकी आती है, जब हम ग्रोन अप्स हो जाते हैं, तो अगर माइंड क्लियर ना हो कि क्यों होती है, तो हम यही सोचते हैं यार शायद गर्लफ्रेंड याद कर रही होगी मुझे, उसको कॉल कर लेता हूँ शायद हट जाए। बट दिस इज़ अ मिथ। ऐसा नहीं होता है कि आपको कोई याद करे और आपको हिचकी आ रही है, ऐसा नहीं होता। दिस इज नॉट सिग्नलिंग इज ऑल, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। बट क्यों होते हैं फिर हिकअप्स? जो वो एक फिनोमिना है, रिफ्लेक्स फिनोमिना है बॉडी का। ये हमारी बॉडी जो है एज अ सिम्टम भी कर सकती है और एज अ रिफ्लेक्स भी कर सकती है। अब कैसे? कि जैसे ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट होता है, तो नीचे एक मसल्स होती है जिसको हम डायफ्राम बोलते हैं। और डायफ्राम जो है वो ब्रीदिंग इन और ब्रीदिंग आउट की कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में हेल्प करता है। अब जो मसल होती है उसमें क्या होता है कि स्पाज्म जब हो जाता है ना, तब हिकअप्स आते हैं। कैसे? जब वोकल कॉर्ड्स की जो मसल्स होती है ना, वो जब कोलैप्स करती हैं या बंद होती हैं, तब हिक साउंड प्रोड्यूस होती है और उसी की वजह से हिकअप्स आते हैं। फॉर एग्जाम्पल जब हमने एयर जब जोर से हिट करती है हमारे वॉइस बॉक्स में, तो इधर वोकल कॉर्ड होती है वो बंद हो जाती है, उसका क्लोजर हो जाता है वॉल का, जिसकी वजह से हिक साउंड प्रोड्यूस होती है, उसको बोलते हैं हिकअप्स। और ये डायफ्राम स्पाज्म भी बोल सकते हैं इसको, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ। और स्पाज्म आप समझते हो कि स्पाज्म जब हो जाता है तो हिक साउंड। अब हिकअप्स जो है वो इन जनरल जो है वो क्यों होते हैं कि हम अगर बहुत तेज़ तेज़ खाना खा रहे हैं तो एयर ट्रैप हो जाती है, इसकी वजह से हिकअप्स होते हैं एज अ रिफ्लेक्स एक्शन, सो एज टू सब ठीक चलता रहे। तो माइंड जो है वो जो कंट्रोल सेंटर है वो, ये बॉडी में ये प्रोसेसेस चलती रहती हैं। तो ये रिफ्लेक्स फिनोमिना, यू कांट कंट्रोल इट। लाइक आई कैन डू इट बट आई कैन कंट्रोल दिस, बट जो हिकअप्स होते हैं वो आप कंट्रोल नहीं कर सकते। ये क्यों होता है? ये जैसे कि मैंने बोला कि तेज़ तेज़ खाने से होता है, या फिर आप कार्बोनेटेड ड्रिंक्स या बेवरेजेस लेते हैं, फॉर एग्जांपल कोक और पेप्सी और लेमनेड, बियर, ये सब चीज़ें लेंगे तो हो सकते हैं हिकअप्स। एंड ज़्यादा सोचने से, एक्साइटमेंट की वजह से हिकअप्स होते हैं, बट दीज आर रियली रियली रेयर केसेस कि ऐसा होए। वैसे तो जैसे फॉर एग्जांपल कि मैं, जब हम लोगों को हिकअप्स आते हैं, मुझे आते हैं, तो 5 to 10 मिनट्स में खुद ही चल। अब ऐसे केसेस जिसमें 48 आवर्स या उससे ज़्यादा परसिस्ट करती है हिचकी, वो थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है। तो आपको अपने डॉक्टर्स को कंसल्ट करना ज़रूरी समझना चाहिए, बिकॉज रिफ्लेक्स फिनोमिना है, ठीक है, सब कुछ ठीक है, बट स्टिल आप इस चीज़ को लाइटली मत लीजिए कि हाँ अगर ये 48 आवर्स की, बिकॉज इट इज़ अब नॉर्मल थिंग, सो यू हैव टू गो एंड रीच टू अ डॉक्टर। अब 48 आवर्स से ज़्यादा हुआ या फिर 2 दिन से ज़्यादा हुआ, तो ये हो सकता है कि वेट लॉस हो सकता है, एग्जर्शन हो सकती है, ये सब चीज़ें होती है, फिर वेट लॉस होता है। तो फिर कई डिजीज़ हैं जो ये कॉज करती हैं, एज अ सिम्टम आता है। फिर ये 48 आवर्स से ज़्यादा हुआ या फिर ज़्यादा देर तक परसिस्ट कर रहा है ये, तो आप डायग्नोस कराइए, आप डॉक्टर के पास जाइए, वो आपको बताएंगे क्यों हो रहा है। काफ़ी सीरियस डिसऑर्डर की वजह से होता है। फॉर एग्जांपल सीरियस डिसऑर्डर में क्या होता है, कोई भी डिजीज़ है, इन्फ्लेमेशन है, मेनिंजाइटिस है, कुछ भी है जो कि सीएनएस डिसऑर्डर्स हैं, जो उसकी वजह से डिसरप्ट हो जाता है कंट्रोल सेंटर, जो कि हिचकी को प्रोसेस करता है कि बंद, स्टॉप एंड स्टार्ट एक्शन ऑफ हिकअप्स। तो वो जो है वो डिसरप्ट हो जाता है, इसकी वजह से हमें पता नहीं लगता और ज़्यादा देर तक हिचकी आती रहती है। तो ये रीज़न हो सकते हैं, काफ़ी रीजंस हैं, बट दैट इज़ इन डीप नॉलेज। एंड इफ़ यू वांट टू गेट दैट नॉलेज, लेट मी नो। एंड आप कमेंट बॉक्स में प्लीज़ मुझे बताइए, ताकि मैं उस बारे में वीडियो बनाऊँ, मैं डीप नॉलेज के बारे में वीडियो बनाऊँ, बिकॉज मैं अभी ओवरव्यू दे रहा हूँ, क्योंकि मेरे को ये मिथ दूर करना है कि हिचकी जो है वो किसी को याद करने की वजह से आती है। तो दिस इज़ नॉट गुड, सो दिस इज़ रियली सिली। और इस ये मिस जो वो क्लियर करना बड़ी ज़रूरी है, क्योंकि सोसाइटी हमें मतलब जानती नहीं है इतना सब कुछ मेडिकल के बारे में। सो आई थिंक दैट मैं इस छोटे टॉपिक को जो है वो सीरियसली लेके आप सबको छोटी छोटी चीज़ें बताऊँ, ताकि छोटी छोटी चीज़ों से शुरुआत होगी तो वी कैन गेट द बिग नॉलेज। सो अगर आपको हिचकी के बारे में ये पता लगेगा तो मैं आपको और बताऊँगा। इफ़ यू वांट टू नो, आई विल मेक अ सेपरेट वीडियो ऑन हिचकी, लाइक हिकअप्स। सो ये इसलिए होता है। तो हाँ, लेट्स कंटिन्यू ऑन द टॉपिक।
देन हाउ कैन वी स्टॉप हिकअप्स? लाइक हिकअप्स जो हम मेडिसिन नहीं लेंगे कोई भी, क्योंकि ये सिम्टम है, सिम्टम्स के लिए बहुत कम मेडिसिन होती हैं। एंड हम जिस चीज़ की सिम्टम है उसको डायग्नोस करते हैं और उसके लिए स्पेशली टारगेट करते हैं हम डिजीज़ पे, ना कि सिम्टम्स पे। तो इसीलिए हम ज़्यादा दवाइयाँ नहीं हम लेते, वैसे एंटी कन्वर्जेंट ड्रग्स दे सकते हैं, जो कि एपिलेप्सी होती है उसके लिए जो ड्रग्स होते हैं वो हिचकी के लिए दे देते हैं, बट ज़रूरत नहीं पड़ती है, सीवियर केसेस में होता है। और वैसे आपको घर के नुस्खे पता ही होने, हमारी मम्मा बोलती हैं कि बेटा पानी पी लो 1 गिलास, दैट इज़ गुड, दैट वर्क्स। या फिर मैंने पढ़ा भी है, अभी मैं सर्च मारा था टॉपिक के बारे में, तो मैंने ये अभी गूगल पे पढ़ा कि आप लेमन को बाइट कर लो तो हो जाएगा। तो दीज आर सम नुस्खाज एंड यू कैन हैव इट। सो इससे ठीक हो जाएगी हिकअप फॉर श्योर। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द हिकअप्स एंड दिस वीडियो। और मेडिसिन रिव्यूज़ भी आई एम गोइंग टू पोस्ट सून, बिकॉज वो होती है थोड़े लॉन्ग टॉपिक्स, क्योंकि मेडिसिन रिव्यू दूंगा मैं लंबा होएगा, जैसे कि ये वीडियो में मैं बता रहा हूँ आपको, इसे लंबी जा रही है, तो मेडिसिन रिव्यू भी लंबा होता है, तो लोग जो है वो स्किप कर देते हैं वीडियोस। तो मैं आगे से शॉर्ट शॉर्ट वीडियो बनाया करूँगा, अगर आपको उसके बाद डिटेल चाहिए तो आई विल पुट इन अनदर वीडियो। सो पूरी लॉन्ग वीडियोज़ बनाया करूँगा। थैंक यू सो मच वंस अगेन, स्टे सेफ, स्टे हैप्पी।